Good morning, students. Today we will start our chapter number 2, fractions and decimals. Fractions and decimals. First we start with fractions. Children, what are fractions? Fractions is a number that can be expressed in the form of a upon b, where a and b both are whole numbers and b cannot be zero. B is not equals to zero. एंड इन अ फ्रैक्शन ये जो ऊपर वाला नंबर है ए ये कहलाता है न्यूमरेटर और नीचे वाला नंबर क्या कहलाता है डिनोमिनेटर. तो कोई भी नंबर अगर इस फॉर्म में होगा ए बाय बी वाली फॉर्म में ऊपर आपको एक न्यूमरेटर और नीचे एक डिनोमिनेटर मिले तो उसे हम क्या कहेंगे फ्रैक्शन. ओके नेक्स्ट वी लर्न अबाउट टाइप्स ऑफ फ्रैक्शंस. फर्स्ट इज प्रॉपर फ्रैक्शन. प्रॉपर फ्रैक्शंस क्या होते हैं? जब भी क्या होगा न्यूमरेटर जो है छोटा होगा डिनोमिनेटर से वो कहलाएगा प्रॉपर फ्रैक्शन. लाइक इफ आई एम राइटिंग 3/5 न्यूमरेटर इज स्मॉलर देन द डिनोमिनेटर देन इट इज़ कॉल्ड प्रॉपर फ्रैक्शन. से 1/4 से 2/7 एक्सेट्रा राइट. सेकेंड इज इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. What is improper fraction? When the denominator is smaller than the numerator, जो कि proper fraction का बिल्कुल उल्टा है. इसमें denominator होता है छोटा और numerator होता है बड़ा. Like 9/7, 3/5, 4/3. सब में क्या है denominator छोटा है और numerator बड़ा है उससे. तो इस तरह के fractions क्या कहलाते हैं improper fraction. Now come to third types of fraction. That is mixed fraction. In a mixed fraction, there is a whole number and rest is a proper fraction. Say 2/1/2, 9/3/5. एक तो whole number होगा और एक साथ में क्या होगा आपके पास proper fraction होगा. इस combination को हम क्या कहते हैं mixed fraction. Children, do you remember how do we solve these type of mixed fractions? जो denominator है उसे हम इस whole number से multiply करते हैं 2 2 4 और फिर ये ऊपर वाला जो numerator वाला number है वो add कर देते हैं 2 2 4 + 1 5 और denominator as it is. So 2 1/2 को हम क्या लिखेंगे 5/2 और यहाँ पे 9 5 = 45 45 + 3 = 48 48/5 right. This is the way to convert a mixed fraction into a improper fraction. Mixed fraction solve होके हमेशा एक improper fraction में convert होता है और mixed fraction के अंदर जो fraction part होता है वो हमेशा एक proper fraction होता है right. Come to our fourth type decimal fraction. A fraction whose denominator is 10, 100, 1000, etc. Like 5/1000, 4/10, 7/100. These type of fractions are called decimal fractions. Next is our equivalent fractions. Equivalent fractions are like I'm taking an example first, like 3/5, 3 2 = 6, 5 2 = 10. So 6/10 is equivalent to 3/5. Similarly 3 3 = 9, 5 3 = 15, 9/3 is also equivalent to 3/5, 3 4 = 12, 5 4 = 20. All four fractions are equivalent fraction. क्योंकि जब आप इनको लोएस्ट टर्म में लेकर आओगे किसी एक सेम नंबर से दोनों को डिवाइड करोगे तो लोएस्ट टर्म सबकी क्या होगी सेम होगी. तो फ्रैक्शंस हुज लोएस्ट टर्म इज इक्वल कॉल्ड इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस. कम टू अ नेक्स्ट टाइप लाइक फ्रैक्शंस.
Like fractions are fractions having same denominator but different numerators. Like 2 by 7, 3 by 7, 4 by 7, 5 by 7. All the fractions are having same denominator but different numerators. These are called like fractions. And what are unlike fractions? Having different denominators and different numerators. Like say 3 by 9, say 3 by 7, 4 by 13, 47 by 53, say 15 upon 91, etc. All the denominators are different and all the numerators are also different. They are called unlike fractions. Children, I will send you a picture of this, all the definitions. So, आप उनको read करेंगे और उनको देख करके अपनी copy में you have to write down all the types of fractions, definitions and definition of fraction also, right? Our next topic is comparison of fractions. Children, how do we compare two fractions? That which is more, which is less, which fraction is greater, which is smaller. So, we will read this comparison of fractions in different types. First is to compare fractions having same denominator. अभी हमने एक definition पढ़ी थी like fractions की. Like fractions कैसे होते हैं? जिनका denominator same होता है. So how do we compare those type of fractions which are having same denominator? Like I am taking an example, say 31 upon 9, 4 upon 9 and 13 upon 9. And now we have to compare or we have to write them in ascending order or say descending order, right? Agar denominators same hote hai, toh aapka kaam bahut asaan ho gaya. आपको जब कंपेयर करना है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है और डिनोमिनेटर सारे सेम हैं तो जस्ट चेक द न्यूमरेटर. जो न्यूमरेटर बड़ा होगा वही फ्रैक्शन भी बड़ा हो जाएगा. इट मींस 31 अपॉन 9 इज द ग्रेटेस्ट फ्रैक्शन. देन 13 अपॉन 9 एंड सबसे छोटा कौन सा है? 4 अपॉन 9. It is quite easy to compare those fractions which are having same denominator. Denominator same है तो आपने क्या करा? Numerators को check किया. जो numerator बड़ा है वो fraction भी बड़ा हो गया. जो numerator छोटा है fraction भी सबसे छोटा हो गया. To compare fractions having same numerator. Now in our this part, we have to compare those type of fraction which are having same numerator. Like I am taking an example, 5 upon 7, compare 5 upon 7, 5 upon 11 and 5 upon 9. Here are three fractions which are having same numerator 5 and their denominators are different. यहाँ भी बहुत easy है compare करना. अगर numerators same है तो आप denominators को check करेंगे. But in the case of denominators, what you have to do, जो denominator सबसे बड़ा होगा वो fraction सबसे छोटा होगा और जो denominator सबसे छोटा होगा वो वाला fraction सबसे greatest होगा. So 5 upon 7 is the greatest, then 5 upon 9 and the smallest fraction will be 5 upon 11. Next, to compare fractions having unequal denominator and unequal numerator. Now children, I am taking an example. We have to compare 5 by 6, 7 by 8 and 3 by 7. And in this question, all the denominators are different, all the numerators are different. If the denominators are different, what we will do? अगर डिनोमिनेटर सेम होते तो आपके लिए बहुत इजी हो जाता क्वेश्चन को सॉल्व करना. आप सिर्फ न्यूमरेटर को देखते और जो बड़ा न्यूमरेटर होता वो फ्रैक्शन भी बड़ा हो जाता, जो छोटा न्यूमरेटर होता वो फ्रैक्शन भी छोटा हो जाता. तो एक काम हम ये कर सकते हैं
कि वी शुड मेक ऑल द डिनोमिनेटर्स सेम. हाउ? फॉर दिस वी हैव टू फाइंड द एलसीएम ऑफ 6, 7 and 8. वॉट वी हैव टू फाइंड? एलसीएम ऑफ 6, 7 and 8. एलसीएम कैसे निकाला जाता है? 6, 7, 8 जो डिनोमिनेटर्स हैं हम उसका एलसीएम निकाल रहे हैं. टू, वी ऑलवेज स्टार्ट विद द स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर. 2, 3 जा, 7 में 2 का डिवाइड नहीं होता है. 2, 4 जा, अगेन 2. 3, 7 and 2, अगेन 2. 3, 7 and 1, देन 3 एंड देन 7. सो द एलसीएम विल बी 2 × 2 × 2 × 3 × 7. 2, 2 जा 4. 2, 2 जा 4. 4, 2 जा 8. 8, 3 जा 24 एंड इंटू 7. 7, 4 जा 28. 2 कैरी. 7, 2 जा 14 and 2 16. सो 168 इज द राइट एलसीएम. वो नंबर होता है जो इन तीनों नंबर्स के टेबल के अंदर कहीं ना कहीं ज़रूर आएगा. तो नाउ वी हैव टू कन्वर्ट ऑल द फ्रैक्शन एज अ डिनोमिनेटर ऑफ 168, राइट. आर फर्स्ट फ्रैक्शन इज 5/6 एंड वी हैव टू मल्टीप्लाई 5/6 बाय अ नंबर विच इट विल कन्वर्ट द डिनोमिनेटर एज 168. तो हमें ये चेक करना पड़ेगा कि 6 को कौन से नंबर से हम मल्टीप्लाई करें कि वो 168 बन जाए. इसके लिए आप क्या कर सकते हो? 168 में 6 का डिवाइड कर लीजिए. 6, 2 जा 12. 4, 8. 6, 8 जा 48. सो 28 इज़ द नंबर. तो हम 28 से नीचे भी और ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे. हम ऐसा नहीं करेंगे कि सिर्फ डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि हम ऐसा नहीं कर सकते हैं. 28/28 की वैल्यू 1 होती है, और किसी भी फ्रैक्शन को आप जब 1 से मल्टीप्लाई करोगे तो उसकी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा. दैट्स वाई 28 से मैंने न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी मल्टीप्लाई किया है. डिनोमिनेटर तो डेफिनेटली 168 बनने वाला है, और न्यूमरेटर चेक कर लीजिए. 5, 8 जा 40, 140. सो इट विल बिकम 140/168. नाउ अ सेकेंड फ्रैक्शन. डिनोमिनेटर को 168 बनाना है तो किस नंबर से मल्टीप्लाई करें इसको हम चेक कर लेते हैं. 8 को हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि 168 आए. 8 से 168 को डिवाइड करके देख लो. 8, 2 जा 6. 21 से नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे. डिनोमिनेटर विल बिकम 168. अन्यूमरेटर के लिए 7, 1 जा 7. 7, 2 जा 14. 1, 4, 7. एंड आर थर्ड फ्रैक्शन इज 3/7. इसको भी हमें एक नंबर से मल्टीप्लाई करना है. सो 24 इज द नंबर, राइट. 3, 4 जा 12. 1 कैरी. नाउ जो हमारे क्वेश्चन वाले फ्रैक्शंस थे 5/6, 7/8 एंड 3/7, वो अब किस में कन्वर्ट हो चुके हैं? 140/168. 7/8 आपका कन्वर्ट हुआ है 147/168, और 3/7 आपका कन्वर्ट हुआ है 72/168. नाउ ऑल द फ्रैक्शंस आर हैविंग सेम डिनोमिनेटर, सो इट इज़ क्वाइट ईजी फॉर अस टू फाइंड विच फ्रैक्शन इज greater. Fraction which are having the greatest numerator is greater. So 147/168 is the greatest, then 140/68, and then 72/168. On 168 greatest, then 140/168, 2/168. पर हम जो फाइनल आंसर है वो अपने फ्रैक्शंस की फॉर्म में ही लिखेंगे. 147/168 किसको रिप्रेजेंट कर रहा था? 7/8 को. 140/168 किसको रिप्रेजेंट कर रहा था? तो दिस इज़ द मेथड कि आपके पास जब अनइक्वल डिनोमिनेटर्स और अनइक्वल न्यूमरेटर्स हों तो उन्हें कैसे कंपेयर करोगे. आप डिनोमिनेटर्स का एलसीएम निकालोगे और सारे फ्रैक्शंस को
इस तरह से कन्वर्ट करोगे कि उनके डिनोमिनेटर्स उनका एलसीएम बन जाए. तो डू देम इन योर कॉपी एज अ होमवर्क, राइट, फॉर प्रैक्टिस. डू दीज क्वेश्चंस फॉर प्रैक्टिस. डू एज डायरेक्टेड एंड अरेंज इन असेंडिंग ऑर्डर. दैट्स इट फॉर टुडे.